Till now we done color, week and daily conversation, many words we learn in Hindi. Okay, now today I'm going to share one picture and उस picture के base पे we are going to converse in Hindi. यानी Hindi में हम बातचीत करना सीखेंगे. सबसे पहले one second. हाँ, first of all tell me what is the base or what is the motivation in your day? मतलब आपकी दिन की शुरुआत कैसे होती है? What is the main motivation? आपकी प्रेरणा क्या है? What is the motivation? सुबह उठेंगे तो क्या करते हैं सबसे पहले दिन की शुरुआत? Yes. Anyone? How will you start your day? Madam, I go to the toilet. Okay. So, like some people drink hot water, some people drink tea, coffee, like that. Some people do walking, morning walk, morning yoga. Okay, so today's session is very important because I'm going to share morning walk. And this picture, I think this picture will kind of revision. Colors is also there. Then our garden wala picture is also there. So you will get everything in this picture. One second. ओके, दिस इज द पिक्चर. ये चित्र है, ये दृश्य है. सो आपको क्या दिखाई दे रहा है? अब तक तो हमने इतना सीख लिया कि हमको पिक्चर में क्या दिखाई दे रहा है. ओके, व्हाट यू ऑल आर गोइंग टू सी इन दिस पिक्चर? स्पीक इन इंग्लिश. आर यू एबल टू सी दिस पिक्चर? इट्स विजिबल फॉर एवरीवन. Yes, madam. Yeah, it's visible. Screen is visible. Yes, I think tree is there. One woman is there. One man is there. One dog. One child. Yes. Then sky also. Bird, sun. Okay. Skyscraper. मतलब गगनचुंबी इमारतें इन हिंदी. Then what is tree? Bench. What is? Truck. You can see flowers. Plus, yes, पेड़. या वेरी गुड. हाँ, तो पेड़ कैसे आया? क्योंकि हमने लास्ट क्लास में ये पढ़ा था, राइट? तो वहां से हमने पेड़ लिया. यस यस यस. अमृता ना, अमृता मैम. अमृता. यस अमृता. पेड़ मीन्स व्हाट मैम? पेड़ मीन्स ट्री मैम. ट्री. यस, माय कर्सर इज देयर ना मैम. Tree, paid. Okay. And this is a building. Building, heighted building, skyscraper. हम English में बोलते हैं, right? Okay. Yes, it's in, and in Hindi, this is गगनचुंबी इमारत. Oh, okay. Okay. If the building is too high, we will call it as गगनचुंबी. गगनचुंबी. I will share each and everything. Okay. Yes, ma'am. So, tree is there, sky, man, woman, very good. Chidiya, ma'am. Chidiya, very good. Yes, bird. There are so many birds. Okay, so there are many birds, yani bahut sare chidiya dikhai de rahi hai, panchi dikhai de rahe. And what else? See, my cursor is there. Yes.
यस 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 सन दिखाई दे रहा है सन आर यू एबल टू सी सन यस मैम आई पिक्चर में सन तो ऐसा ही है तो सन इज इन हिंदी यस सन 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 मीन्स व्हाट सूरज ओके ठीक है सो मॉर्निंग वॉक यानी सुबह की सैर इट इज गुड और बैड मॉर्निंग वॉक इज वेरी गुड वेरी गुड ओके लाइक इन व्हाट वे टू थ्री गुड पॉइंट्स इन इंग्लिश ऑल्सो आई एम नॉट आस्किंग यू इन हिंदी What is the benefit? Our body to get? Sweat well. Okay, our body. Yes, ma'am. We can breathe fresh air. Oh, very good. We can breathe fresh air. And we can get lot of friends while walking. Very good. This is a good point. Good point. Yes, ma'am. Perfect. Perfect. And wait 1 minute. 1 minute. Just a minute. Yeah, someone is waiting, Amuda. Amuda? Namaste ji. Namaste ji. Harini? Harini? I think Harini, na? Harini, first time in Hindi class, na? Harini, this is your... Yes, ma'am. Yes, okay. Now, today we are going to discuss the benefit of morning walk in Hindi. Okay. One second. So, first point is very good for health and... We meet many friends, good air, and what else? Yes. Next point, yes. It's good for health, ma'am. Sorry. We can reduce our weight. Oh my God, we can reduce our weight. Very good. Very good. So, all this point we are going to discuss in Hindi also. 1 minute, just a minute. Someone is waiting. Narmatha. Okay. We reduce our weight. Chalo. Very good. Good points. Okay. So things are, so many things are visible in this picture. Like sun, suraj, tree, ped, woman, aurat, mahila. One more thing. This... Kutta and one who is he? Ladka. Kutta to yaha hai, ladka yaha hai. Correct. Okay. And see my cursor. Atmi. Admi. The Admi. Yes, perfect. Admi. And panchi, bird, chidiya ya panchi, okay, suraj, sun, suraj. yes. Or, what else? Gagan chumbi imarat ya? Gagan chumbi. मैम आप उसको इमारत भी बोल सकते हो ऊंची इमारत ओके ऊंची इमारत इमारत हाँ इमारत एंड ग्रीन ग्रास हरी घास फूल मैम फूल तो है यस मैम यस फ्लावर्स आपको दिख रहे हैं बहुत सारे ऑल कलर्स आर अवेलेबल इन आवर गार्डन ओके तो वन मोर थिंग सी A little picture of this. Butterfly. Titli. Yes. Titli hai. So count all the things. Okay. I'm going to explain in Hindi. Ped.
चिड़िया हाँ सूरज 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 तीन ओके आदमी आदमी चार ओके हाँ ओके चार कुत्ता कुत्ता ओके देन औरत औरत लड़का लड़का ऊंची इमारत ओके ऊंची इमारत उसके बाद है हरी घास बगीचा नहीं मैम ये दिस इज बगीचा दिस इज फुल थिंग इज ये पूरा आपका बगीचा है यस ठीक है मैम ओके इस बगीचे में आपको पेड़ दिख रहा है ये औरत आदमी वॉक करते हुए चलते हुए दिखाई दे रहे सैर करते हुए लड़का दिखाई दे रहा बगीचे के पीछे आपको गगनचुंबी इमारत दिख रही है ऊंची इमारत या गगनचुंबी इमारत एंड इस बगीचे में हरी घास बिछी है यहाँ पर राइट हरी घास ग्रीन ग्रास एंड कलरफुल फ्लावर रंग बिरंगे फूल हैं कलरफुल फ्लावर तो आप बोल सकते हैं रंग बिरंगे फूल कलरफुल फ्लावर रंग बिरंगे में यस कलरफुल यानी रंग बिरंगे ओके कलरफुल रंग बिरंगे यस एंड वन छोटा सा ये आपको क्या दिख रही है तितली मैम तितली और तितली कौन से रंग की है कलर पीला रंग है मैम यस पीला रंग है और वो किस रंग के फूल पर बैठी है लाल रंग की फूल में बैठी है लाल रंग के फूल पर बैठी है मुझे वो लाल रंग थोड़ा थोड़ा गुलाबी भी दिख रहा है ठीक है मैम लाल रंग हाँ करेक्ट लाल रंग के फूल पर आपकी पीले रंग की तितली बैठी है करेक्ट ओके सो आपके पास बहुत सारे रंग के फूल अवेलेबल है आप देख सकते हैं चले अब हम आगे चलते हैं व्हाट इज द बेनिफिट ऑफ मॉर्निंग वॉक ओके इतने सारे बेनिफिट हो गए ना आज मैंने सुन लिए कि लगता है मैं कल से मॉर्निंग वॉक पे जाऊंगी ओके मॉर्निंग वॉक इज अ गुड एक्सरसाइज बट स्मॉल स्मॉल सेंटेंस है वाक्य है सुबह की सैर एक अच्छा व्यायाम है एक्सरसाइज मीन्स व्यायाम मॉर्निंग वॉक सुबह की सैर या सुबह टहलना भी बोल सकते हो आप सुबह का चलना भी बोल सकते हो वॉक करना मतलब चलना या टहलना ओके तो मॉर्निंग यानी सुबह वॉक यानी सैर चलना टहलना आप ले सकते हो गुड यानी बहुत अच्छा एक्सरसाइज यानी व्यायाम ओके क्लियर एवरीवन मॉर्निंग वॉक इज अ गुड एक्सरसाइज जस्ट नाउ आप सबने अग्री किया कि मॉर्निंग वॉक इज बहुत अच्छा है हेल्थ के लिए ओके तो इट्स गुड फॉर हेल्थ यह हमें अच्छे स्वास्थ्य में रखता है इट कीप्स अस इन गुड हेल्थ यानी अच्छे स्वास्थ्य में अच्छे तबीयत में रखता है क्लियर ना एवरीवन आप लोगों ने जो जो बोला वो सारे सेंटेंस आपके पास अवेलेबल है ओके इट इज गुड फॉर चिल्ड्रन यंग एंड ओल्ड वंस वेरी गुड ये बच्चों के लिए युवाओं के लिए बूढ़ों के लिए सभी के लिए अच्छा है The morning walk will be the first work of the day. मतलब morning walk क्या होना चाहिए Translate in Hindi. हिंदी में क्या हो सकता है Think. सुबह की सैर दिन का पहला काम होगा Will be होना चाहिए Okay? तो मॉर्निंग वॉक यानी सुबह की सैर दिन का पहला काम होना चाहिए मॉर्निंग वॉक इज वेरी गुड फॉर आवर हेल्थ सुबह की सैर हमारे स्वास्थ्य के लिए बहुत अच्छा होता है ओके
सो फाइव सेंटेंस आप हिंदी में बोल सकते हैं. ओके मैं वापस से पढ़ रही हूं और आप बोलोगे, मैं सिर्फ सुनूंगी उसके बाद. सुबह की सैर एक अच्छा व्यायाम है. ओके सुबह की सैर एक अच्छा व्यायाम है. मॉर्निंग वॉक इज अ गुड एक्सरसाइज. यह हमें अच्छे स्वास्थ्य में रखता है. इट कीप अस इन गुड हेल्थ. इट इज गुड फॉर चिल्ड्रन यंग एंड ओल्ड वन. यह बच्चों के लिए, युवाओं के लिए और बूढ़ों के लिए, सभी के लिए अच्छा है. सब इजीली कर सकते हैं ना, दैट्स व्हाई. ओके द मॉर्निंग वॉक विल बी द फर्स्ट वर्क ऑफ द डे. सुबह की सैर दिन का पहला काम होगा या होना चाहिए. एंड मॉर्निंग वॉक इज वेरी गुड फॉर आवर हेल्थ. सुबह की सैर हमारे स्वास्थ्य के लिए बहुत अच्छा होता है. ओके सो आई थिंक टुडे हमारे पास 7 पीपल है. ओके अमुदा, अमुथा एंड हरिनी. यस फर्स्ट टाइम हरिनी का है, अमुथा का है एंड निर्मल एंड और कौन था. ठीक है तो अमुथा मैम आपने अभी तक क्या समझा मॉर्निंग वॉक के बारे में इन हिंदी? आपको तो हिंदी थोड़ी बहुत आती है. हाँ हाँ मैम बोलू मैम. यस मैम. हाँ सुबह के सैर एक अच्छे व्यायाम है. यह हमारे शरीर के लिए स्वास्थ्य में रखता है. अच्छे स्वास्थ्य. हाँ ये हमें अच्छे स्वास्थ्य में रखता है. बच्चा, युवा और बूढ़ा सबके लिए एक अच्छा है. बूढ़े लोगों के लिए भी अच्छा है. सुबह का सैर दिन का पहला काम होगा. सुबह के सैर हमारे स्वास्थ्य के लिए बहुत अच्छा है. एंड इफ यू वांट टू पुट मोर पॉइंट्स यू कैन. आप और पॉइंट्स आप डाल सकते हो अपने मन से. हाँ मैम सुबह का सैर करने से हमारा मन खुश होता है. हाँ, हम, हाँ जी सुबह का हम सैर करने से अच्छे लोगों को मिलते हैं. चिड़ियों के गाना सुनाते हैं. सुबह की सैर से हम बहुत सारे लोगों से मिलते हैं. हाँ सुबह की सैर से हम चिड़ियों का जो चिड़ियों की चहचहाट होती है आवाज सुनते हैं. Yes. हमारे मन के लिए बहुत खुशी होता है. हाँ, इसलिए उस दिन बहुत अच्छा लगता है. हाँ तो सुबह टहलने में हमें बहुत आनंद आता है. अच्छा लगता है. ओके वेरी गुड अमुदा मैम. ओके नाउ अमुथा मैम आल्सो देयर. अमुथा मैम आप कुछ समझ पाई जो मैंने एक्सप्लेन किया? मैम आई एम नॉट दैट मच. इट्स ओके मैम. जो भी आपने समझा है एज पर योर अंडरस्टैंडिंग आप बोल सकती हैं. अच्छा मैम शो योर पीपीटी मैम. ओके ओके ज्योति बाला. यस दिस इज आवर पिक्चर मॉर्निंग वॉक. एंड दिस इज आवर इंग्लिश एंड हिंदी में जो लिखा है. यस सुबह की सैर अच्छा व्यायाम. अच्छा व्यायाम है. हाँ ये हमें अच्छे स्वास्थ्य में रखता है. ये बच्चों के, युवाओं और बूढ़ों सबसे के लिए अच्छा है. एंड सुबह की सैर दिन का पहला काम होगा. सुबह की सैर हमारे स्वास्थ्य के लिए बहुत अच्छे होता है. ये हमें ऊर्जावान बनाता है. ऊर्जावान मींस एनर्जेटिक. एनर्जेटिक. हाँ हम बोलते हैं ना कि इससे हमें एनर्जी मिली है तो उसे हम उस वर्ड को हिंदी में ऊर्जा बोलते हैं. या आप और थोड़ा इजी करने के लिए आप बोल सकते हो कि ताकत लाता है हमारे अंदर. ओके तो एनर्जेटिक ऊर्जावान या ताकत या शक्ति बोल सकते हैं. इट प्रिवेंट्स हाँ मेनी डिजीजेस. हाँ एक
बीमारियों से बचता है। वन मिनट, यह कई बीमारियों से, कई कई बीमारियों से बचता है, बचाता है। बीमारी मीन्स डिजीज एंड मेनी मतलब कई। हाँ, सुबह के शेर का मतलब ही है सुबह की सैर बच जाना। हाँ, सुबह की सैर का मतलब सुबह की सैर पर या सुबह टहलने के लिए जाना। यस, सुबह की सैर अक्सर आरंभतन और आनंददायक होते हैं। हाँ, आरामदायक सुबह की जो सैर होती है वो बहुत रिलैक्सिंग, जैसे कि जस्ट नाउ वी डिस्कस कि वी मेट मेनी फ्रेंड्स, गुड एयर, हेल्दी एयर, पॉल्यूटेड एयर नहीं होती है, बिकॉज उस समय बहुत ट्रैफिक, गाड़ी वगैरह बहुत कम रहती है, तो आरामदायक एंड आनंददायक, आनंददायक, हाँ, रिलैक्सिंग एंड इंजॉयबल। नाउ यस, सुबह की सैर अक्सर आरामदायक और आनंददायक होती है, होती है। यस, हवा ठंडी और ताजा होती है और सुबह के आसपास अधिक लोग नहीं होते हैं। हाँ, बहुत ज्यादा, मेनी टाइम्स बहुत ज्यादा लोग नहीं होते हैं, सुबह सुबह नहीं उठ पाते हैं ना जल्दी, इसलिए नहीं होते हैं। एंड पक्षियों के गाने की आवाज और उगते सूरज का दृष्टि दृश्य दोनों ही बहुत सुखदायक है। ओके, सो आपने जितने पॉइंट्स डिस्कस किए वो सारे पॉइंट्स ऑलमोस्ट इसमें हैं, बेनिफिट ऑफ मॉर्निंग वॉक। सो आई थिंक यू ऑल आर एबल टू डिस्कस द बेनिफिट ऑफ मॉर्निंग वॉक एज पर योर एक्सपीरियंस एंड एज पर द दिस पीपीटी का हेल्प। तो इस पीपीटी के हेल्प से आप हिंदी में आई थिंक बहुत अच्छी तरह से बोल सकते हो आज। ओके, आपको और चाहिए कि यू वॉन्ट टू रीड दिस पीपीटी वन मोर टाइम? यस मैम, तो वन टू पर्सन कैन रीड प्लीज। वन मिनट, यस निर्मल, आप रीड कर सकते हैं पीपीटी? Are you able to read, Nirmal? Nirmal, okay, no, okay, okay. तो सुबह की सैर एक अच्छा व्यायाम है। I'm audible, everyone? ज्योति बाला, I'm audible? Yes, okay. सुबह की सैर एक अच्छा व्यायाम है। सुबह की सैर एक अच्छा व्यायाम है। या हमें, हाँ, हाँ, हमें अच्छे स्वास्थ्य में रखता है। अच्छे वन मिनट, अच्छे स्वास्थ्य में, हाँ, स्वास्थ्य, हाँ, ये हमें अच्छे स्वास्थ्य में रखता है। ये बच्चों, युवाओं और बूढ़ों सभी के लिए अच्छा है। सुबह की सैर दिन का पहला काम होगा। ओके, फर्स्ट काम, फर्स्ट वर्क ऑफ द डे, सुबह का पहला काम सुबह की सैर। ओके, सुबह की सैर हमारे स्वास्थ्य के लिए बहुत अच्छे होता है। ये हमें ऊर्जावान बनाता है। ये कई बीमारियों से बचता है। ये कई बीमारियों से, कई हाँ, यह हमें, यह कई बीमारियों से बचाता है। यह कई बीमारियों से बचाता है। यस, सुबह की सैर का मतलब ही है सुबह की सैर बर जाना। सुबह की सैर
अक्षर आरंभदायक और आनंददायक होती है। होती है। ओके आरामदायक, आरामदायक मीन्स रिलैक्सिंग, आरामदायक एंड आनंददायक यू कैन यूज। हाँ रिलैक्सिंग एंड एंजॉयबल। सो दीज टू वर्ड्स आर रियली यूजफुल फॉर फॉर अनदर थिंग ऑल्सो। तो दिस हाँ तो आप बोल सकते हो ना कि मैं टीवी देखना मेरे लिए इस समय आनंददायक है, राइट? आप ऐसा हाँ यू कैन यूज ऑल दिस वर्ड इन अनदर सेंटेंस ऑल्सो। सो ऐसा नहीं कि हम वी आर टॉकिंग अबाउट मॉर्निंग वॉक तो दिस वर्ड इज नॉट गोइंग टू यूज इन सम अदर सेंटेंस। वी कैन यूज इजीली लाइक डिजीज बीमारी, वी कैन यूज बीमारी वर्ड इन दूसरे शब्द में, दूसरे सेंटेंस में वी कैन यूज। सो दिस इज द बेनिफिट ऑफ जो हम पढ़ते हैं वो सारे वर्ड्स हम यूज कर सकते हैं। यस हवा दंडी और दासा होती है और मैम हाँ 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 सम समथिंग वन मिनट या अवर दासा होती है और सुबह के आसपास अधिक लोग नहीं होते हैं। हवा ठंडी, कूल मतलब ठंडी और ताजा। हाँ ठंडी और ताजा। यस ओके। पक्षियों के गाने की आवाज और उगते सूरज का दृश्य दृश्य दोनों ही बहुत सुखदायक है। सो मॉर्निंग वॉक अब विदाउट पीपीटी का हेल्प वी आर गोइंग टू डिस्कस। तो देर आर 11 पॉइंट्स इन मॉर्निंग वॉक के पीपीटी में। नाउ वी आर गोइंग टू डिस्कस विदाउट पीपीटी का हेल्प ऑल द पॉइंट्स। वी कैन ऐड अपने मन से भी आप पॉइंट्स ऐड कर सकते हो। यू कैन ऐड। यस हु इज गोइंग टू एक्सप्लेन और हु इज गोइंग टू स्पीक? यस दिस इज वैसे भी दिस इज स्पोकन हिंदी क्लास तो यू हैव टू स्पीक। Yes. Amutha, Amutha, first time you are in this Hindi class, try to speak something. Just now we are going to discuss about morning walk. Yes, ma'am. Morning walk is good, is a good exercise. Yes, ma'am. Okay, ma'am. Just now we shared one picture, na morning walk ka. So there are many things in that picture. Yes. Have you ever आपने एक दो शब्द हिंदी के समझे होंगे उस picture से? तो what we called sun in Hindi? Suraj. Suraj. So ma'am, आप वो बोल सकते हो. If you are not comfortable in all that sentence, तो आप words बोल सकते हो. I can tell. Tree we saw, it's paid. Yes, flower as fool. Yes, ma'am. Butterfly as titli. Yes. Boy laduka. Man aurat is woman. Aadmi is man. Yes. Colorful flowers rang bi ranga. Rang bi range fool, huh? Rang bi range fool. Dog as kutta, bird as pachi, for grass you said kari ghas. Green grass, hari ghas. Hari ghas, this one. Very good. Kya baat hai, perfect, perfect. Yes, ma'am, perfect. Thank you, ma'am.
sentence I will try my best in yes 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 aap bol sakte ho because you learned all that words na with the help of words you can easily make sentences also small yes, small ma'am. sentences okay yes, and yes, all ma'am. this PPT I am going to share in our hindi ka group hindi spoken group also okay, ma'am. Okay. yes thank you okay jyoti bala ready If you all are not comfortable today in speaking Hindi, then you can send your sentences in chat box also. First, you send your sentences in chat box. Only 5 sentences I want. Okay? Or all that things in that picture. Okay? Send your sentences in chat box or your words in chat box. Come on. Today you all are very quiet. Spoken class, speaking. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Excuse me. Yes, ma'am. Shubha ki sir. Yes, Jyoti Bala. Subah ki sair. Subah ki sair. Yes, subah ki sair. Vyayam. Vyayam. हाँ करते हैं व्यायाम करते हैं सुबह की सैर अच्छा व्यायाम है अच्छा व्यायाम है हाँ then think about that picture आपको सन दिखाई दे रहा है बर्ड दिखाई दे रहा है ट्री दिखाई दे रहा है रंग बिरंगे फूल दिखाई परफेक्ट परफेक्ट आपको सुबह की सैर पे ये सारे थिंग्स आपको दिखाई दे रहे हैं इजीली यस तो आप बोल सकते हो यस ट्राई टू स्पीक इन हिंदी ठीक है मैम टुडे आवर हेमा इज नॉट देयर हेमा ज्योति बाला श्रीनिधि दे एवरी टाइम दे ट्राई टू स्पीक इन हिंदी यस ठंडा हवा मैम यस परफेक्ट ठंडी हवा करेक्ट एंड रिलैक्सिंग एंड एंजॉयबल आप वो वर्ड यूज करो कम ऑन आनंद Yes, आनंददायक और आरामदायक yes. yes, so relaxing is आरामदायक enjoyable, आनंददायक yes. आनंददायक And what else? और क्या है आपके morning के picture में दृश्य में Yes. ओके आरामदायक आनंददायक और आप बहुत सारे लोगों से भी मिलते हो आप ऐड कर सकते हो ओके ठंडी हवा बिली ओके अमुथा इज सेंडिंग सन सूरज बटरफ्लाई तितली यस आपको तितली ओके ज्योति बाला तितली आपको कौन से रंग की दिखाई दी है इन दिस पिक्चर पीला मैम यस परफेक्ट तितली हमारी पीले रंग की है हाँ पीले रंग की तितली है लाल फूल पर बैठी है रेड कलर के फ्लावर पर एंड व्हाट एल्स और क्या है ग्रीन ग्रास वी कैन अवॉइड दिस बीमारियों हाँ तो हम सुबह की सैर से बीमारियों से दूर रह सकते हैं हाँ ज्योति बाला बीमारियों से दूर रह सकते हैं डिजीज कई बीमारियां कई बीमारी हाँ मेनी मेनी डिजीजेस ना तो कई बीमारियों से दूर रह सकते हैं यस आदमी औरत हाँ आदमी औरत और सुबह की सैर कर रहे हैं लड़का सुबह की सैर कर रहा है
यस, वो एक्सरसाइज कर रहा है, व्यायाम कर रहा है. व्यायाम regarding pachi, what we can, how we can make sentence ma regarding that pachi. ha panchiyon ki aawaz achhi lagti hai subah. oh okay. aap wo bhi de sakte hai na, pakshiyon ke gaane ki aawaz, उगता सूरज. सो पंछियों की आवाज, उगता सूरज, हरी घास, रंग बिरंगे फूल, ये सारा कुछ हमने आज इस्तेमाल किया. ओके गाने सुने आप लोगों ने? मैंने कहा था थोड़े हिंदी गाने सुनेंगे. अमुधा, आपने हिंदी गाने सुने? Ma'am, only little bit words I know, ma'am. I don't know about the sentences. Like how to make, because just now I started with sentence. Ha ha ha! It's okay, ma'am. It's okay. We can. I learned like apple and water means. Save and pani like that way. Save or pani. Yes, पानी yes. पीता है. हाँ तो सेब खाते हैं, पानी पीते हैं, यही आप बोल रहे हो ना? Like that way, small words and sentences. जैसे अभी हमने सीखा कि बगीचे में हम सुबह की सैर करते हैं, तो बगीचा मींस गार्डन, सुबह की सैर. हाँ, मॉर्निंग वॉक. ओके, तो दीज आर लिटिल वर्ड्स. And with the word, help of this little word, we are going to make this sentence. Okay. That's why I first explained all that word with the help of picture. Yes, ma'am. Okay. Now. Not share na, 1 minute. Like tree, ped, flower, fool, sky, asman, sun, suraj, birds, panchi, butterfly, titli, woman, aurat, man, aadmi ya purush, child, bachcha, dog, kutta, skyscraper, gaganchumbi, imarat, color of flower, fool ka rang. ये छोटे छोटे शब्द हैं, वर्ड्स हैं,
एंड विद द हेल्प ऑफ ऑल दिस वर्ड वी आर गोइंग टू मेक दिस काइंड ऑफ सेंटेंस. तो छोटे छोटे शब्द से हम, जैसे आदमी चल रहा है, औरत भी चल रही है बगीचे में, दिस इज गार्डन, बगीचे का दृश्य है, मॉर्निंग वॉक की हम बात कर रहे हैं, सुबह के सैर की बात कर रहे हैं, तो आपको छोटी छोटी चीजें दिखाई दे रही हैं, पेड़ है, सूरज है, चिड़िया है, तितली है, तो ये सब चीज आपने देख ली. बट कैसे आपको छोटे छोटे सेंटेंस बनाने हैं, तो वो हम इस तरह से अभी सीख रहे हैं. ओके, तो मॉर्निंग वॉक इज गुड एक्सरसाइज, तो आपको गुड और एक्सरसाइज का मीनिंग हिंदी में मिला, लाइक अच्छा, गुड एक्सरसाइज, व्यायाम, गुड हेल्थ, अच्छे स्वास्थ्य में रखता है, लाइक स्मॉल स्मॉल वर्ड्स, चिल्ड्रन बच्चे, यंग युवा, ओल्ड वंस बूढ़े. देन फर्स्ट वर्क, पहला काम. तो यू ट्राई टू टेक स्मॉल स्मॉल थिंग फ्रॉम दिस सेंटेंस एंड यू कैन यूज इन योर एंड यू कैन यूज इन सम अदर सेंटेंसेस ऑल्सो ऑल दिस वर्ड. ऊर्जावान, एनर्जेटिक, डिजीज, बीमारी. Relaxing, आरामदायक, enjoyable, आनंददायक. Cool, ठंडी, fresh, ताजा. Many people, अधिक लोग, कई लोग. Okay, around, आस पास. Okay. बर्ड सिंगिंग, पक्षियों के गाने की आवाज. एंड द सन कमिंग अप आर वेरी सूदिंग, जो उगता सूरज का दृश्य, दोनों ही बहुत सुखदायक होते हैं. ओके, यस एवरीवन, ज्योति बाला, यस मैम, डन, समझ में आया आज कुछ? अच्छा मैम. क्या समझ में आया? ओके, अच्छा लगा. ओके, तो आप बोल सकते हैं अच्छा लगा है. एक वन मिनट, नेटवर्क का इशू. अच्छा लगा आपको आज समझ में आया बहुत सारे थिंग्स, लाइक प्रीवियस क्लास में भी आपने बगीचा पढ़ा, गार्डन का दृश्य पढ़ा था हमने, गार्डन का सीन. ओके, हाँ, सो आज भी बहुत सारे वर्ड्स सेम थे, तो आई थिंक वो रिपीट होने से और ज्यादा अच्छा हो गया होगा. इट विल सो मॉर्निंग वॉक कल से शुरू करेंगे हम. यस मैम. ओके, तो हिंदी में शुरू करेंगे. ओके ओके, निर्मल कुमार, यू आर इन ट्रेन, यस ट्रेवल. ओके, यू आर वॉचिंग माई वीडियो. ओके, सन, सूरज, बटरफ्लाई, बॉय, लड़का, अमुथा, लड़का. हाँ, ओके मैम, ओके मैम, लड़का, यस करेक्ट, अभी समझ में आया. एंड तितली, तितली, हाँ तितली हिंदी में, ओके, एच नहीं आएगा, तितली हो जाएगा, नहीं तो यस. सेंड मोर वर्ड्स ना, और बहुत सारे वर्ड्स थे.
ट्री भेजो, आप ट्री था आपके पास एंड ग्रीन ग्रास हरी घास थी आपके पास एंड व्हाट एल्स आदमी और बहुत सारे वर्ड्स थे आपके पास. ओके अमुधा सेंड योर वर्ड्स. यस अमुधा सेंड. मैम यस यस मैम आई विल आल्सो सेंड. यस यस हाँ अमुधा यू वांट टू से समथिंग. यस मैं बोलता हूँ मैम मौकी के द्वारा आपसे करता हूँ. नहीं नहीं मैं बोलती हूँ. हाँ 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 ठीक है ठीक है. हाँ बोलती हैं आप. हाँ आप बोलती हैं. हाँ मैंने क्या कहा था बोलता हूँ और बोलती हूँ मैं. व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन आप मस्कुलिन फेमिनिन मैम बोलती हूँ. यस यस हाँ मैं आपसे हिंदी में ही बात करूंगा. करूंगी करूंगी मैम. यस मैम थोड़ा थोड़ा भूल हो रहा है हो रही है. हाँ तो लेकिन आप कोशिश बहुत अच्छा कर रही है. भले भूल हो रही है तो क्या आप बोल रही है फिर आप जब जितना बोलेंगी यहाँ उतना अच्छा होगा क्योंकि बोलने से ही हम दिस इज वैसे भी सर ने स्पोकन हिंदी क्लास नाम ही रखा है तो तक समझेगा नहीं ना. हाँ यस गुड बोलिए. हाँ हाँ आपने मुझे कहा था कि आप चैटिंग करेंगे आप बोलेंगी. ग्रीन लैंड. ग्रीन लैंड नहीं है सर निर्मल सर हरी घास है. ग्रीन लैंड यानी ग्रीन जमीन हो जाएगी ना. हाँ मैन आदमी है. डॉग कुत्ता है सर निर्मल सर. डॉग यानी कुत्ता. यस वेरी गुड. यस निर्मल सर गुड. ग्रीन लैंड नहीं हरी घास है एंड डॉग कुत्ता है. गुड सूरज सन करेक्ट है. हाँ अमुधा यस से. हाँ अमुधा आप बोल रही थी. हाँ मैम आप कुछ बोल रही थी. बोलना है मैम. हाँ थोड़ा तो बोलिए ना. आज आपने क्या सीखा क्या समझा. और सुबह सैर करने से हमारा मन बहुत खुशी होती है. वेरी गुड. ये तो सेंटेंस मेरे पास था ही नहीं. सुबह की सैर से हमारा मन बहुत खुश होता है. वेरी गुड. हाँ जी मैं सैर करने के समय कई दृश्य को देखने से मेरा मन बहुत खुशी होती है. क्या क्या है. वेरी गुड. चिड़िया चिड़िया का आवाज आवाज चिड़िया का आवाज सूर्य किरण की तारे. वेरी गुड. सूर्य किरण. हाँ सूर्य किरण. ओके मैम मेरे मेरे साथ आने वाले लोग हैं. उस लोग में बच्चे हैं बड़ों हैं बूढ़ा है सब हैं. उनके साथ मिलजुल कर बात करने से मेरा मन बहुत खुशी होती है. वेरी गुड. आपने अपने सेंटेंस ऐड किए हैं. वेरी गुड अमुधा. हाँ वेरी गुड. खुली हवा में पगलने से हमारे दर्द के लिए बहुत अच्छा है. मेरे हमारे लिए प्राण वायु क्या कहते हैं मैं उसके लिए. हाँ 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 बिल्कुल सही प्राण वायु है. हाँ प्राण वायु. हाँ हमें श्वास श्वास करते हैं. उस श्वास करने से उस दिन बहुत अच्छी लगती है मेरे मन और धन के लिए भी. खुली हवा में सांस लेना हमारी सेहत के लिए बहुत अच्छा होता है. वेरी गुड वेरी गुड. बहुत परफेक्ट परफेक्ट अमुधा. परफेक्ट परफेक्ट बहुत अच्छा. ओके हाँ निर्मल मॉर्निंग सुबह. हाँ करेक्ट है. अमुथा ने भेजा है रिलैक्सिंग आरामदायक. बर्ड सिंगिंग गाने की आवाज. परफेक्ट वेरी गुड.
ओके, तो आप लोग ऐसे ही रोज थोड़ा थोड़ा हिंदी, एटलीस्ट 5 से 7 वर्ड्स ऐसे रोज नए नए वर्ड्स आप ढूंढिए, बात कीजिए, बोलिए, एंड और भी वर्ड्स लेकर आइए कि आज आपने ये सुना, जो भी आपने सुना है आसपास अराउंड योर सराउंडिंग, तो आप वो डिस्कस कर सकते हैं और हम उस पर बातचीत कर सकते हैं. ओके, और थोड़े बहुत हिंदी सॉन्ग सुनते रहिए, लाइक लास्ट वीक मैंने आपको सुनाए थे थोड़े बहुत सॉन्ग, एक सॉन्ग सुनाया था उसमें बहुत सारे वर्ड्स थे, इफ यू रिमेम्बर एनीवन, किसी को याद है वो सॉन्ग? ओके, ठीक है ठीक है, आप लोग थोड़े हिंदी सॉन्ग सुनते रहिए, स्पोकन हिंदी क्लास में बोलते रहिए, तो आप बहुत जल्दी हिंदी बोलना सीख जाएंगे. ओके, धन्यवाद एवरीवन. धन्यवाद जगत जी. धन्यवाद धन्यवाद निर्मल जी, धन्यवाद. थैंक यू मैम. धन्यवाद. शुभ संध्या, गुड नाइट, शुभ रात्रि. धन्यवाद जी. फिर हम फिर मिलेंगे ना. हम बोलते थे हमेशा हर शनिवार, सैटरडे शनिवार, तो हम फिर मिलेंगे अगले शनिवार. अरे यस यस, जरूर मैम. एक हिंदी गाना. हाँ बोलिए. तुम पास आए हैं, क्या बात है, यूं मुस्कुराए, तुमने न जाने क्या सबने दिखाए, तुमने न सोता है क्या करूँ हाये, कुछ कुछ होता है क्या करूँ हाये, कुछ कुछ होता है. ज्योति वाला बहुत अच्छा, बहुत अच्छा, बहुत अच्छा, मतलब मैं बोल नहीं सकती, इतना अच्छा आपने गाया है. तुम पास आए यूं मुस्कुराए, अरे वाह क्या बात है. तो ऐसे ही थोड़े थोड़े बहुत अच्छा, बहुत अच्छा गाया आपने, और पूरे ट्यून में भी गाया और वर्ड्स भी आपके हाँ बहुत सही जा रहे थे, तो गुड. आप ऐसे सुन सुन कर ही सीखे. मैंने कहा ना कि अगर आपको सॉन्ग पसंद है तो सॉन्ग आप सुनोगे, वर्ड सुनोगे, आप उसे समझने की कोशिश करोगे, एंड देन यू लर्न हिंदी. तो फिर हिंदी बोलना बहुत इजी हो जाएगा. सॉन्ग सुनिए, मूवी देखिए, तो आपको और जल्दी आ जाएगा. वेरी गुड, वेरी गुड. एक गाना. वेरी गुड. मैं मुझे अगले अगले शनिवार का बहुत बोलते हैं ना, बेसब्री से इंतजार रहेगा. हाँ मैं आई एम वेरी एक्साइटेड कि अगले वीक मुझे सॉन्ग सुनने मिलेगा. वाह, तो फिर मैं सुनूंगी और आप लोग बोलोगे, है ना, तो मैं चुप रहूंगी. वेरी गुड वेरी गुड. थैंक यू ज्योति बाला, आपने तो हमारा दिन बना दिया. ओके अमुदा, तो अगले शनिवार आप गाना सुनाएंगी? यस मैम जरूर, एक अच्छी गाना गाऊंगी मैम. एक अच्छा गाना. चलो ठीक है, फिर अगले शनिवार हम जरूर मिलेंगे सर. अगले शनिवार के लिए इंतजार कर रहे हैं मैम. यस मैम, यस मैम, अगले शनिवार का इंतजार रहेगा. चले ठीक है, चलिए मिलते हैं फिर अगले शनिवार. शुभ रात्रि सभी को. धन्यवाद जी. थैंक यू मैम. शुभ रात्रि. धन्यवाद. शुभ रात्रि. धन्यवाद जी. धन्यवाद.
ஆமாமா எல்லாமே எல்லா கிளாஸுமே நிறைய பேர் தான் வந்துட்டு இருந்தாங்க. அது போக போக யூடியூப்